एक बार की बात है, एक छोटी सी चिड़िया जंगल में अपने लिए घर बनाने के लिए लकड़ी ढूंढ रही थी, लेकिन उसको कहीं पर भी अच्छी लकड़ी नहीं मिल रही थी। चिड़िया बहुत ही ढूंढती रही पर उसको लकड़ी नहीं मिली। चिड़िया को फिर एक पुराना पेड़ दिखा जिसके पास कुछ बेहतरीन लकड़ियां पड़ी थी। चिड़िया ने उस लकड़ी को पकड़ लिया जिससे वह अपना घर बना सके। फिर चिड़िया उड़ती हुई गई और उस लकड़ी का प्रयोग अपना घर बनाने के लिए करने लगी। बिना थके वह बहुत ही मेहनत से चिड़िया ने एक बहुत ही सुंदर और सुरक्षित घर बना लिया। अब चिड़िया के बच्चे बिना किसी चिंता के घर में रह सकते हैं। इस कहानी से चिड़िया ने हमें यह बताया है कि हम चाहें तो अपनी मेहनत से कुछ भी कर सकते हैं। गाइस, अगर हमारी स्टोरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।